दोस्तों नमस्कार। डॉक्टर अशोक कुमार राय का अभिवादन स्वीकार करें। आशा है आप सभी अच्छे होंगे। आज का जो हमारा टॉपिक है वो है क्रैकिंग ऑफ साउंड्स इन नी जॉइंट। जोड़ों का कष्ट, ये भी एक जोड़ों का कष्ट में ही आता है। जोड़ों के कष्ट के दो भाग में बांटे जा सकते हैं। चलते फिरने में जोड़ों में कड़क कर आवाज़ होना, जोड़ों में सूजन होकर पानी भर जाना, जिसे अंग्रेजी में सिनोवाइटिस भी कहते हैं, और क्रैकिंग साउंड। जोड़ों में सूजन होकर पानी भर जाना एक अलग रोग है। यह एक वात व्याधि रूमेटिज्म से संबंधित है, या फिर गठिया। ये गठिया नहीं है। गठिए के ही रोगी को जोड़ों में सूजन होकर उनकी झिल्ली में स्राव भर जाता है, जिसे वात व्याधि या गठिया न कहकर सिनोवाइटिस कहते हैं। सिनोवाइटिस घुटने के जोड़ की हड्डी या गिट्टे की हड्डी के जोड़ में पानी भर जाने से होता है। जोड़ों में कड़कड़ का आवाज़ होना, क्रैकिंग साउंड्स ऑफ द जॉइंट्स। इसके लिए होम्योपैथी में वैसे तो बहुत सारी दवाइयाँ हैं। सबसे पहली दवा जो है वो है कैली आयोड। उसके बाद में आ जाते हैं हम गुआएकम पे। गुआएकम गठिए के रोग के जोड़ों में कड़कड़ होने पर गुआएकम औषधि बहुत ही लाभदायक होती है। इसे उपचार करने के लिए इसकी 6 पोटेंसी को दिन में कम से कम 5 बार लेते रहें। इससे काफ़ी हद तक जोड़ों का कड़कड़ का आवाज़ जो है कम हो जाता है। अगली जो दवा है वो है जिनसेंग। जिनसेंग एक बहुत ही महत्वपूर्ण दवा है। यदि रोगी को चलते फिरने में या किसी प्रकार से हिलने डुलने का कार्य करने से जोड़ों में कड़कड़ का आवाज़ होता है, चिकित्सा करने के लिए होम्योपैथी की जिनसेंग औषधि की 6 पोटेंसी का प्रयोग करें। इसे दिन में कम से कम 4 से 5 बार लेते हैं। अगली जो दवा है वो है बेंजोइक एसिड। बेंजोइक एसिड को भी कम न आके। बेंजोइक एसिड की लक्षण कुछ इस प्रकार होते हैं। गठिए रोग से पीड़ित रोगी के जोड़ों में कड़कड़ की आवाज़ होना, उसके पेशाब से घोड़े के पेशाब जैसी बदबू आना। याद रखें, बेंजोइक एसिड में घोड़े की बदबू जैसी पेशाब आती है। तो रोगी को चिकित्सा करने के लिए बेंजोइक एसिड की 6 पोटेंसी को दिन में 4 से 5 बार यूज़ करें। अगर आपके पास में समय नहीं है तो आप 200 की पोटेंसी को कम से कम सुबह में 1 बार लें और रात को आने के बाद में 1 बार अवश्य लें। इस तरह से आपके जोड़ों का कड़कड़ का आवाज़ जो है कम हो जाता है। अजिंक्टम नाइट्रिकम। यदि रोगी के कूल्हे में दर्द होता है, इस प्रकार के रोगी की अवस्था में उपचार करने के लिए अजिंक्टम नाइट्रिकम औषधि बहुत ही लाभकारी है। इसे आप 6 पोटेंसी में दिन में कम से कम 4 से 5 बार लें तो काफ़ी हद तक आराम हो जाता है। इसके अलावा जो सबसे इम्पोर्टेंट औषधि है वो है थूजा। पैर या हाथों को फैलाने से जोड़ों कड़कड़ करते हैं। जो हाथ या पैर को फैलाने से जोड़ों में कड़कड़ की आवाज़ आती है। ऐसे में थूजा औषधि की 30 की पोटेंसी बहुत ही उपयोगी है और फ़ायदेमंद भी है। इसे हर 4 घंटे पर लेते रहें। आशा है ये छोटा सा वीडियो आपको पसंद आए तो आप कृपया और भी लोगों को होम्योपैथी के बारे में जागरूक करें और अपने नज़दीकी किसी होम्योपैथिक डॉक्टर से हमेशा कंसल्ट करते रहें, ना कि इस वीडियो को सुन के आप दवाइयाँ करने लगें। जय हिंद, नमस्कार। लॉन्ग लिव होम्योपैथी, लॉन्ग लिव एनी मैन।